इस तरह से गाड़ी को स्टार्ट करेंगे और यहाँ साउंड सुना, साउंड सुनने में आ रहा होगा। तो गाड़ी को ऑफ कर देते हैं। तो तो इस तरह का साउंड आ जाता है, इसका टाइमिंग चेंज का इशू है। तो इसको ओपन कर लेते हैं, टैंक वगैरह उतार लेते हैं। और टैंक को हम निकाल चुके हैं, अब पूरा तरह ओपन करते हैं, नया टाइमिंग चेन को इसमें डालेंगे। तो यहाँ पर जो है ओपन कर चुके हैं और यहाँ पर जो है टाइमिंग चेन को निकाल लेते हैं। निकालने नया वाला है, देख पा रहे हैं, ये होंडा का ओरिजिनल है। तो यहाँ पर 176 रुपये इसका रेट है, देख पा रहे हैं। तो इस तरह से इसको निकाल लें। टाइमिंग चेन को जो है आसानी के साथ यहाँ लगा लेना है इस तरह से। तो पूरा तरह से फिटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर जो है प्रॉपर तरह से हम फिट कर चुके हैं टाइमिंग चेन को। कम ख़राब हो गया, देख पा रहे हो, बारिश हो रहा है। यहाँ पर गाड़ी स्टार्ट का आपको साउंड सुना दें, इस तरह से चाबी ऑन कर चुके हैं। तो गाड़ी सुन पा रहे होंगे स्टार्ट पोजीशन में। तो यहाँ साउंड सुनने में आ रहा होगा। तो इसका साउंड जो है परफेक्ट तरह से हो चुका है।